पेट्रोल पंपों पर पहुंचकर कांग्रेस नेताओं ने पेट्रोल, डीजल और गैस की मूल्य वृद्धि के विरोध में नारेबाजी के साथ देर तक विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान बरसते पानी में कांग्रेसी नारेबाजी करते हुए अंबेडकर प्रतिमा स्थल पहुंचे। जिला कांग्रेस अध्यक्ष अजय टंडन के निर्देशन में पेट्रोल, डीजल एवं रसोई गैस के बढ़ते दाम के विरोध में ये विरोध प्रदर्शन किया गया, जिसमें महिला कांग्रेस, जिला कांग्रेस के पदाधिकारियों और युवा कांग्रेसियों की भी सक्रिय मौजूदगी रही। प्रदर्शन के बाद एसडीएम रवींद्र चौकसे को जिला कांग्रेस कमेटी ने एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें पेट्रोलियम पदार्थों, खासकर पेट्रोल, डीजल एवं रसोई गैस के दामों में कमी किए जाने की मांग की गई।